कभी कभी हवाई जहाज़ अपने आप ही क्यों गिरने लगता है? चलो जानते हैं इस फैक्ट को। हवाई जहाज़ को नीचे उतरते हुए तो प्राय सभी ने कभी ना कभी अवश्य देखा होगा, लेकिन कभी कभी हवाई जहाज़ अपने आप ही नीचे को गिरने लगता है। जानते हो क्यों? दरअसल जब हवाई जहाज़ एयर पॉकेट में आता है तो हवा और पृथ्वी की असमानता हो जाती है। इस असमानता के कारण ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है कि हवाई जहाज़ अपने आप ही गिरने लगता है। आई बात समझ में?